गुड मॉर्निंग दोस्तों। ट्रैक्टर डीवीडी खालसा। दोस्तों, इस ट्रैक्टर सेटअप के लिए खालसा के का सेट है, जो कि खालसा एक ब्रांड है और खालसा के नाम पर ये ट्रैक्टरों में लगाया जाता है। इसके साथ में दो बॉक्स लगाए जाते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा और शानदार बचता है। किसान भाइयों हमारे एरिया के सबसे ज्यादा इसको पसंद करते हैं, नाम से इसको लगवाते हैं खालसा के। इसको मैंने रिपेयर किया है। इसकी एक आईसी प्रॉब्लम थी और ये वाला एक प्रीसेट प्रॉब्लम था, जो कि मैंने अभी डाला है और बढ़िया क्वालिटी सेम निकालने लगा। आईसी मुझे ओरिजिनल नहीं मिली, मैंने चाइना 4440 लगाई है। इसमें ओरिजिनल आईसी अच्छा चलता है। देखिए दोस्तों, ये 5 वोल्टेज के लिए लगा हुआ है और सिंगल डायोड में है। अगर लाइट से चलाना है तो ये ब्रिज रेक्टिफायर लगाना पड़ेगा। ये बैटरी ट्रैक्टर की बैटरी से चलता है, इसलिए सिंगल डायोड में है। और आपको पीछे से दिखा देता हूँ। देखिए, कुछ ज्यादा वायरिंग भी नहीं है इसमें। ये बेस्ट ट्रेवल वाली वायरिंग नहीं है, क्योंकि प्रीसेट दी है, कंट्रोल पहले से है बेस्ट ट्रेवल की। और ये हमारी आईसी लगी हुई है दोनों। ये हमारे वॉल्यूम के तार गए हुए हैं, 3 इस तरफ और 3 इस तरफ, दोनों आईसी हो गए। ये 5 वोल्टेज के लिए निकला गया और ये हमारा इनपुट है, और इसके अलावा कुछ नहीं है। ये पेन ड्राइव का सिस्टम है। ये हमारा ब्लूटूथ कार्ड लगा है, जो 2 बटन है, और एक वॉल्यूम सिंगल वॉल्यूम लगा हुआ है, दोनों चैनल कंट्रोल के लिए। ये खालसा सबसे ज्यादा ये ट्रैक्टरों में बॉक्स लगाए जाते हैं। ये 2 डीवीडी मेरे पास आई थी रिपेयर होने के लिए। ये एक और खालसा, ये दोनों प्रीसेट से हैं। अगर आप लोगों को भी खालसा का काम करवाना है तो संपर्क कर सकते हैं। और भी इसमें कुछ ज्यादा कुछ फॉल्ट नहीं आते। अगर आपका बेस ट्रेवल या मेन वॉल्यूम या एक आईसी से आवाज कम आना, अगर एक आईसी से आवाज कम आती है, ये इस आईसी का प्रीसेट है, ये आईसी का प्रीसेट है। अगर आवाज कम आती है तो ये दोनों रेजिस्टेंस और ये प्रीसेट, इससे बाहर कुछ नहीं जाता। ये ट्रांजिस्टर, ये तीनों चीजें हैं जो इस आईसी की मेन आवाज के लिए। अगर ये खराब होने पर भी आवाज गोल हो जाती है, ये खराब होने पर सब कम हो जाती है, और आईसी खराब होने से आवाज आती नहीं। आईसी टेस्टिंग करना तो आप लोग जानते ही हैं। ये हमारे 5 वोल्टेज के लिए लगा हुआ है और सिंगल डायोड हमारे 12 वोल्ट के लिए लगाया है। लाइट से चलाओगे तो 4 डायोड का ब्रिज रेक्टिफायर लगाना पड़ेगा। थैंक यू दोस्तों।